हेलो एवरीवन, ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला। देखो भाई बिल्ला और उसका बच्चा बहुत ही भूखा, क्योंकि वो गरीब, उनके पास पैसे नहीं। और देखो अमीर एक शेर था जो अपना खाना छोड़ दिया और वो चुपके से उसका खाना उठा ले गया। और देखो दोनों खा लिए भाई। और वो देखो बिल्ला भाई बहुत ही बदतमीज और दुष्ट वो बिल्ला था, और वो कैमरे में देख रहा था कि उस छोटा बिल्ला लेके जा रहा, तो बहुत ही गुस्सा हुआ। और देखो भाई वो उल्टियाँ भी करने लगा, उसमें जहर मिक्स कर दिया था दोबारा जब लेने गया था। इतने बुरे लोग होते हैं।